दोस्तों, अमेज़न जंगल इतना बड़ा है कि यदि आपको इसके बीचों बीच खड़ा कर दिया जाए तो आपको इसमें से बाहर निकलने में 472 दिन लग जाएंगे। और यदि कोई इंसान रास्ता भटक जाए तो इसका बाहर निकलना नामुमकिन है, क्योंकि अमेज़न जंगल विशाल होने के साथ साथ बहुत खतरनाक भी है। अमेज़न जंगल में ऐसे ऐसे विचित्र जानवर पाए जाते हैं जो पल भर में किसको भी जिंदा निगल सकते हैं। अमेज़न जंगल के पेड़ इतने बड़े और घने हैं कि सूर्य की रोशनी भी जमीन को नहीं छू पाती। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं।